नशीली कप सिरप के व्यापार पर सीएम डॉक्टर मोहन यादव के बयान के बाद डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल ने भी बड़ा बयान दिया। उनका कहना है कि इसको जड़ से खत्म करने की जरूरत है। रीवा में नशीली कप सिरप पर पुलिस लगातार कार्रवाई कर रही है, लेकिन नशीली कप सिरप के व्यापार में कमी नहीं आ रही है। लगभग 600 लोग ऐसे हैं जो जेल के अंदर बंद हुए हैं, जो थोक विक्रेता और जो फुटकर विक्रेता, उन सब पे कड़ी से कड़ी कार्रवाई की गई है। जो कोरेक्स जो कप्स ये मेडिकल नशा है, इसको समाप्त करना है। नशे को दूर करने के लिए जो प्रोग्राम होता है उसको हम लोग एमईटी बोलते हैं ना, तब उनका मोटिवेशन इन्हांस करते हैं ताकि वो नशे से दूर हो सके और अपने आप को वापस मुख्यधारा में जोड़ पाए।